नमस्कार। जीवन में हर रस का बहुत महत्व है। मीठे और मधुर रस की तो बात ही कुछ और है। और अब तो त्योहारों का सीज़न शुरू हो चुका है। इसी मधुर और मीठे रस को हम अपने स्वास्थ्य के लिए कैसे लाभदायक बना सकते हैं, इसी बारे में मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाली हूँ। देखिए, अब त्योहारों के सीज़न में सबके घर में अच्छे अच्छे मीठे मीठे पकवान बनने वाले हैं। उसमें चीनी का प्रयोग होने वाला है। चीनी के बारे में हम सब पढ़ते हैं, सुनते हैं कि हमारे सेहत के लिए हितकर नहीं है, लेकिन हम इसको अपनी डाइट से रिप्लेस कैसे करें, इस बात को लेकर हमारे मन में असमंजस बना रहता है। मार्केट में दूसरे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, खांड, मिश्री, गुड़, शक्कर, चीनी, ब्राउन शुगर। इनका हमारी सेहत पर क्या प्रभाव होता है, इनके प्रभाव को देखने से पहले ये देख लेते हैं कि इनके बनने का क्रम क्या है। देखिए, जब गन्ने के रस को गर्म किया जाता है तो जैसे ही वो गाढ़ा होना शुरू होता है तो सबसे पहले जो बनता है वो है राब। इसी राब को जब अग्नि से उतारकर तेजी से चलाया जाता है तो ये ठंडा होते होते रेत जैसे कणों में टूट जाता है। तो ये जो रेत जैसे कण हैं ये होते हैं देशी खांड। इसी देशी खांड में जब पानी मिलाकर वापस गर्म किया जाता है और धागे डालकर धागे वाली मिश्री तैयार की जाती है। इसी गन्ने के रस उबालते उबालते ये इतना गाढ़ा हो जाता है, सबसे लास्ट में बनता है गुड़। उसी गुड़ को जब पीस दिया जाता है तो वो गुड़ की शक्कर में तैयार हो जाता है। चीनी को मिल में तैयार किया जाता है रिफाइंड करके। उसमें कई सारे केमिकल्स ऐड किए जाते हैं, तब जाके आपके सामने बहुत सुंदर सफ़ेद रंग की क्रिस्टल के फॉर्म में चीनी आपको मिलती है। यही चीनी को जब पीस लिया जाता है तो ये सफ़ेद भूरा चीनी का ही पिसा हुआ रूप होता है। इसी चीनी को बनाने के क्रम में इस चीनी के बनने से पहले मोटे मोटे क्रिस्टल के फॉर्म में चीनी से पहले तैयार होता है, वो होते हैं क्रिस्टल वाली मिश्री। और इसी चीनी में जब गुड़ मिक्स कर दिया जाता है तो वो ब्राउन शुगर के नाम से मार्केट में मिलता है। तो अब अगर मैं ये कहूँ कि चीनी, बूरा, क्रिस्टल वाली मिश्री और ब्राउन शुगर ये सब एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि इन सब के लगभग एक जैसे ही गुण हैं। ये सब एक ही चीज़ है। बस ब्राउन शुगर को आप एक स्टेप आगे मान सकते हो क्योंकि उसमें गुड़ मिक्स है, लेकिन उसमें रिफाइंड शुगर तो है, तो वो हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक नहीं है। इन सब में जो सबसे ज़्यादा लाभदायक है वो है गुड़। गुड़ को सुपर फूड माना गया है। गुड़ गन्ने के रस के अलावा खजूर और नारियल से भी बनाया जाता है। गुड़ दो तरह का मिलता है, सफ़ेद और गहरे रंग का। गहरे रंग का गुड़ और पुराना हो तो वो गुड़ अच्छा होता है। गहरे रंग से मतलब चॉकलेट या तांबे जैसे रंग का जो गुड़ होता है वो सर्वश्रेष्ठ होता है। और खजूर के गुड़ को बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन आपके एरिया में जो अवेलेबल है वो गुड़ सबसे अच्छा है। हम इसके गुणों के बारे में बात करते हैं। देखिए, गुड़ की प्रकृति गर्म होती है। ये वात और कफ रोगों में बहुत अच्छा काम करता है। इसमें कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है, जो कि हड्डियों व जोड़ों से संबंधित रोगों को दूर करने में सहायक है। बढ़ते हुए बच्चों के हड्डियों के विकास के लिए ये बहुत अधिक लाभदायक है। जब भी हमें सर्दी जुकाम खांसी होती है, हमारे शरीर में फास्फोरस की कमी होती है। सर्दी जुकाम खांसी के दौरान हमें गुड़ का सेवन अवश्य करना चाहिए। ये फेफड़ों में अगर बलगम जम गया है उसे तेज़ी से बाहर निकालने के लिए एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है। अस्थमा वालों के लिए बहुत अधिक लाभदायक है। गुड़ में आयरन की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है, जिसके कारण ये एनीमिया वालों के लिए रामबाण है। ये आपकी डाइजेशन पावर को बढ़ाता है, गैस्ट्रिक ट्रबल और एसिडिटी जैसी समस्याओं को उत्पन्न नहीं होने देता। ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखता है। बैड कोलेस्ट्रॉल को शरीर में बढ़ने नहीं देगा। नसों में ब्लॉकेज जैसी समस्याओं को उत्पन्न नहीं होने देता है। हमारी स्मरण शक्ति को बढ़ाने और माइग्रेन या किसी भी प्रकार के सिर दर्द और नेत्रों के लिए यह लाभदायक होता है। महिलाओं में पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द के लिए गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए। स्किन के लिए लाभदायक है। स्किन को साफ और स्वस्थ रखता है। बढ़ती उम्र को रोकने, जी हाँ, हर किसी की ख्वाहिश होती है बढ़ती उम्र को रोकने अगर आप चाहते हैं तो आप गुड़ का सेवन अवश्य करें। थोड़ा थोड़ा गुड़ आप खाना खाने के बाद रोज़ खा सकते हैं। अगर आप किसी भी चीज़ में गुड़ को डालकर बनाना चाहते हैं तो कभी भी अग्नि पर उसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि गुड़ पहले ही इतना पका हुआ होता है। आप खीर बना रहे हो या हलवा बना रहे हो, जो भी बना रहे हो, आप उबलते हुए खीर में अगर आप गुड़ डाल देंगे तो वो दूध उसका फट सकता है। तो आप इस तरह की कोई भी चीज़ में उसे अग्नि को बंद करके और उसके बाद आप गुड़ का इस्तेमाल करें तो आप बेहतर तरीके से गुड़ का इस्तेमाल कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं राब, खांड, मिश्री। इनकी प्रकृति ठंडी होती है और ये पित्त से उत्पन्न रोगों को दूर करने में सहायक होते हैं। ज्वर, दाह, अम्ल जैसी समस्याओं को दूर करने में ये सहायक हैं।
इनका प्रयोग गर्मियों में किया जाए तो बहुत अच्छा है। मिश्री सबसे अधिक ठंडी होती है, मिश्री का प्रयोग गर्मियों में करना चाहिए। लेकिन अगर आप एक सीमित मात्रा में इन सभी वस्तुओं का, इन सभी का प्रयोग अगर आप करते रहें तो आप किसी भी ऋतु में इनका प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, अति सर्वत्र वर्जित। गुड़ का प्रयोग जैसे मैंने आपको बताया कि सर्दियों में अच्छा होता है, लेकिन अगर आप सर्दियों में भी ज़रूरत से ज़्यादा गुड़ खाएंगे, कोई भी चीज़ हो आप ज़रूरत से ज़्यादा खाएंगे तो वो आपके शरीर के लिए कहीं ना कहीं नुकसान करेगी ही। उसी प्रकार से अगर आप सीमित मात्रा में अगर इन सभी चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो किसी भी ऋतु में किसी भी चीज़ से आपको कभी कोई नुकसान नहीं होगा। इनमें भी खांड का प्रयोग तो आप हर पकवान में, हर वस्तु में कर सकते हो, हमेशा किसी भी ऋतु में कर सकते हो, आपको कोई नुकसान नहीं होगा। और इनके और चीनी के टेस्ट में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है, ये बिल्कुल चीनी जैसे ही होते हैं, बस उतने सफ़ेद नहीं दिखते। इसके अतिरिक्त कोई फ़र्क नहीं है, आप इनका इस्तेमाल बिल्कुल कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं चीनी के बारे में। चीनी अम्लीय होती है, इसमें कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन यह सफ़ेद जहर है। ये आपने एक कहावत सुनी होगी किसी भी व्यक्ति के बारे में कि वो ऊपर से बहुत मीठा बोलता है लेकिन अंदर से कटार की तरह काटता है। वही कहावत चीनी पर भी लागू होती है। ये ऊपर से बहुत सफ़ेद, सुंदर और बहुत मीठी होती है, लेकिन हमारे शरीर को अंदर से खोखला कर रही है, आमाशय और आंतों की दीवारों को नुकसान पहुंचाती है और उनकी अवशोषण की क्षमता को घटा देती है। इसके कारण हमारा डाइजेशन खराब होना, गैस और एसिडिटी जैसी समस्याएं उत्पन्न होना, ब्लड प्रेशर का अनियंत्रित होना, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, नसों में ब्लॉकेज जैसी समस्याएं उत्पन्न होना, डायबिटीज़ का बढ़ना, लीवर और किडनी से संबंधित बीमारियां होना। इस पर हुई रिसर्च से तो यह भी पता चला है कि चीनी अधिक खाने से कैंसर जैसे रोग भी उत्पन्न होते हैं और इससे हड्डियां भी कमज़ोर होती हैं। ओबेसिटी का बढ़ना, चीनी का बहुत बड़ा रोल है ओबेसिटी को बढ़ाने में। तो इतने सारे नुकसान है इस एक चीज़ के, तो इसे तो हमें ज़रूर रिप्लेस करना चाहिए। चीनी के नुकसान करने के एक और कारण भी है, जैसे जैसे हम इसमें केमिकल्स मिक्स करते जा रहे हैं, ये प्राकृतिक नहीं रही, अब वो प्रकृति से दूर होती जा रही है। और हमारा शरीर बना हुआ है पंचतत्वों से, जो कि पूरी तरह से प्राकृतिक है। और अगर हम प्रकृति की दी हुई चीज़ों को प्राकृतिक रूप में ग्रहण करेंगे, उतना ज़्यादा ही हम स्वस्थ रहेंगे। और जैसे जैसे हम अपने जीवन को प्रकृति से दूर ले जाते जाएंगे, उतना ज़्यादा ही हम रोगों को आमंत्रित करेंगे। इन्हीं सब बातों का ध्यान रखते हुए प्रकृति के नज़दीक रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।